आज मैं जा रहा हूँ मामा के साथ टीवी ठीक करवाने क्योंकि हमारा टीवी ख़राब हो गया है। तो बस मामा के साथ बाइक उठाई और निकल पड़े टीवी रिपेयर करवाने। रास्ते में मौसम भी काफ़ी अच्छा था और थोड़ी देर ट्रेवल करने के बाद हम मार्केट पहुँच गए। मार्केट पहुँचते ही हम टीवी रिपेयर वाली शॉप पर गए और टीवी भैया को दे दिया। भैया ने तो टीवी खोलकर चेक करना स्टार्ट किया। अब देखते हैं प्रॉब्लम एग्जैक्टली क्या है। टीवी के अंदर कुछ चेकिंग और रिपेयरिंग का काम हुआ और हम बस वेट कर रहे थे कि टीवी ठीक हो जाए। काफ़ी चेकिंग के बाद टीवी को फाइनली टेस्ट किया गया और प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। टीवी ठीक करवाने के बाद मामा के साथ वापस घर की तरफ निकल पड़े। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।